हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। इस वीडियो को देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मैं आपके साथ गुलाब जामुन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो कितने टेस्टी बना हुआ है गुलाब जामुन। आप रेडीमेड जो गुलाब जामुन खरीद के लाते हो उससे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना हुआ है। और आपको रेडी वाला मिक्स जो आता है उससे बनाने से इतना अच्छा नहीं लगता है जितना इससे टेस्ट बनता है। आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए और कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर लिया हुआ है। मिल्क पाउडर ज़रूरी है, उससे गुलाब जामुन बहुत अच्छा बनता है। तो यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर लिया हुआ है। उसमें मैं ऐड करूँगी 2 से 3 चम्मच तक मैदा। तो मिल्क पाउडर में मैंने मैदा ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी बेकिंग सोडा ऐड कर दिया है। अब इन तीनों चीज़ों का अच्छे से इसी तरह से मिक्स करके लेना है। तो अच्छे से ऐसे ही मिक्स करके लेना है बहुत ही अच्छे से, ताकि सोडा और मैदा अच्छे से मिल्क के पाउडर में मिल जाए। तो इस तरह से मैं मिक्स करके ले रही हूँ। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है पानी। आप ध्यान रखिएगा, एक साथ में पानी ऐड करके मत मिक्स करना है। इसमें मैं क्या करना है, थोड़ा थोड़ा सा इसी तरह से थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके हल्के हाथों से ऐसे ही मिक्स करना है। इसे ज़्यादा प्रेस करके गूंदने की ज़रूरत नहीं है, इसी तरह से मिक्स करके लेना है। तो मैंने इस तरह से मिक्स करके रख दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो रेडी है। इसे मैं साइड में रख दूँगी। ये सेट होने तक हम बनाते शुगर सिरप। यहाँ पे मैंने शुगर रख दिया है। अब जितना शुगर लिया हुआ है उतना ही पानी ऐड करना है इसमें। तो यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी पानी, और उसके बाद गैस ऑन करके शुगर को मेल्ट होने देना है। और इस पे मैं अभी ऐड कर दूँगी इलायची। 4 से 5 इलायची को मैंने कूट के रखा हुआ था, तो उसे मैं ऐड कर रही हूँ। उसके बाद इस तरह से मिला के अच्छे से शुगर को मेल्ट करके लेना है। तो शक्कर अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, तब तक हम यहाँ पे इसका गोला बना के लेते हैं। इस तरह से मैं राउंड शेप में बना के ली हूँ। आपको अगर कोई और शेप में बना के लेना है तो आप वैसे ही बना सकते हो। अगर आपके हाथ में चिपक रहा है तो आप हाथ में घी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे शुगर सिरप भी रेडी हो गया है। अब इस टाइम पे मैं गैस को ऑफ़ कर दूँगी, और ऑफ़ करने के बाद थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर दूँगी। लेमन जूस ऐड करने का रीज़न, शुगर ठीक नहीं होता है, तो हमें जैसे हमने अभी बनाया है उसी तरह से आप भले 2 दिन रखो वैसे ही रहेगा। शुगर अच्छे से ठीक नहीं हो जाएगा, तो इससे बहुत ही अच्छा लगेगा खाने के लिए। हमें शुगर सिर्फ जूसी ही रहेगा। अभी हमें फ्राई करने के लिए ऑयल लिया हुआ है। ऑयल को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का गर्म होते ही इसमें इसे डाल देना है, और इसे इस तरह से हल्के हाथों से फ्राई करना है। हल्के से आपको हिलाना है इसे, और दोनों साइड से फ्राई करना है। इसी तरह से मैं धीरे धीरे फ्राई करके लूँगी जब तक कि इस कलर में ना आ जाए। आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। तो बहुत ही अच्छे से अंदर से भी पक गया है। इसे मैं अभी निकाल दूँगी। देख सकते हो कितना अच्छा बना हुआ है। आप चाहे तो इसे और थोड़ा सा फ्राई कर सकते हो, और थोड़ा हल्का सा फ्राई करोगे तो अंदर से एकदम अच्छे से पक जाएगा। अब ये हो गया है। अब मैं इसे ऐड कर दूंगी शुगर सिरप में। चलिए अब हम इसे निकाल देते हैं। यस, यहाँ पे शुगर सिरप अपना रेडी है। शुगर सिरप गरम नहीं रहना चाहिए, ना ही ज़्यादा ठंडा होना चाहिए। अब मैं इसे ऐड कर दिया है शुगर सिरप में। देख सकते हो ऑलरेडी देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। अगर ये शुगर सिरप को सोक कर लेगा तो खाने में और भी टेस्टी लगेगा। इस तरह से चम्मच से शुगर सिरप के साथ मिला लेना है, और इसे अच्छे से 1 से 2 घंटे तक सेट होने के लिए रखना है। यहाँ पे मैं सेकेंड बैच भी ऐड कर दिया है, ऑयल में फ्राई कर दिया है। इसे इस तरह से लो फ्लेम में ही पकाना है, ताकि अच्छे से दोनों साइड पक जाए, अंदर तक पक जाए, और हल्के से कलर आने तक रुकना है। तो यहाँ पे ये भी रेडी हो गया ऑलमोस्ट। थोड़ा बहुत पेंडिंग है कलर एक साइड में, तो इसी तरह से अच्छे से फ्राई करना है। तो ये भी सेकेंड बैच भी तैयार है ऑलमोस्ट। तो इसको भी मैंने शुगर सिरप में डिप कर लिया है।
आप यहाँ पे देख सकते हो सारा शुगर सिरप में अच्छे से डिप हो गया है। बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। आपको जैसे डब्बे में आता है गुलाब जामुन, वो टेस्ट आप नॉर्मली घर पे नहीं बना सकते हो। जितना ट्राई करते हो आप बोलते हो कि नहीं बनता है उतना अच्छा, बट आप इस रेसिपी को ट्राई करेगा 100% श्योर बोलूँगी कि आपको ये बिल्कुल पसंद आएगा और आप इसे घर पे ज़रूर बनाना ट्राई करिए। और इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys.